नमस्कार दोस्तों, दादी माँ के नुस्खे की कड़ी में आगे बढ़ते हुए फिर से मैं ले आया हूँ बहुत ही उपयोगी और घरेलू नुस्खे, जिसके ज़रिए से आप दैनिक बीमारियों से निजात पा सकते हैं। तो नुस्खा नंबर 1 है, यदि आपके घर में छोटे बच्चे हैं, उनको दस्त अक्सर हो रही है, तो उसके लिए जायफल को ले लीजिए। जायफल को आप किसी पत्थर पर घिसकर थोड़ी मात्रा में उसको चम्मच पे ले लीजिए और ठंडे पानी के साथ बच्चे को पिला दीजिए सुबह और शाम। बहुत ही जल्द आपके बच्चे की दस्त रुक जाएगी। आते हैं नुस्खे नंबर 2 पर। नुस्खे नंबर 2 पर है, यदि आपको चर्म रोग की शिकायत है, यदि आपको दाद या खुजली जैसी समस्या है, तो आप कच्चा पपीता ले लीजिए और पपीता काटते ही उसमें से रस निकलेगा। इस रस को आप खुजली वाले हिस्से या दाद वाले हिस्से पर आसानी से लगा दीजिए और ये प्रक्रिया डेली आप यदि नियमित करते हैं तो कुछ ही दिनों में आपकी दाद, खाज, खुजली या स्किन की कोई भी प्रॉब्लम समाप्त हो जाती है। अब आते हैं नुस्खे नंबर 3 पर। यदि आपको एसिडिटी की दिक्कत है, यदि आपको खाना खाने के बाद जलन महसूस होता है, तो बहुत ही अच्छा नुस्खा है दादी माँ का। इसमें आप ले लीजिए गुलकंद। आपके जो फूल की पत्तियाँ होती हैं गुलाब के फूल की, उसी का गुलकंद होता है। उसको नियमित यदि आप सेवन करेंगे तो ठंडक प्रदान करेगा और एसिडिटी दूर हो जाएगी। नुस्खे नंबर 4 पर आते हैं। यदि आपको खांसी आदि की समस्या है, तो यदि खांसी की समस्या है या आपकी खांसी की समस्या पुरानी हो गई है, तो गर्म दूध ले लीजिए। ज़्यादा गर्म नहीं, गुनगुना टाइप का दूध रहे, उसमें हल्दी डालकर अच्छे से चम्मच की मदद से आप उसको घोल लीजिए और उसका नियमित सेवन यदि सुबह शाम करेंगे तो खांसी आपकी समाप्त हो जाएगी। तो दोस्तों, बहुत ही उपयोगी दादी माँ के नुस्खों के साथ आज की वीडियो इतना ही। यदि वीडियो पसंद आता है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब अवश्य करिए और वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत थैंक यू।